सब्सक्राइब कीजिए कुक विद स्मृति चैनल को, ये बिल्कुल फ्री है और बेल बटन पे क्लिक कीजिए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल कुक विद स्मृति। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। दोस्तों, आज आप देख रहे हैं कि हमारे पास यहाँ पे बाउल में रखी हैं कुछ छोटी छोटी गोलियां। मैं आपको एक उठाकर दिखाती हूँ। जैसे सर्दी जुकाम जब हो जाती है और आप मार्केट से विक्स लेकर आते हैं और चूसते हैं, तो ये वही गोली है गले में के लिए चूसने वाली, जो हमने घर पर बनाई है। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। सिर्फ 15 मिनट में आपकी ढेरों गोलियां बन जाएंगी। जितनी चाहे आप बना के रख सकते हैं और इसे आप बच्चे बड़े किसी भी उम्र के इंसान को दे सकते हैं। कितनी भी ज़्यादा मात्रा में सेवन कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि घर की बनी है तो कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है। फ्लेवर आप अपनी पसंद का दे सकते हैं ताकि बच्चे भी चूस सकें। और इसमें हमने सभी चीज़ें ऐसे इस्तेमाल की हैं कि अगर आपको सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, गले में खराश है, दर्द है, कई बार गले में सूखापन होता है जिससे उबकाइयाँ तक आ जाती हैं, खांसी इतनी उठती है, ऐसी कोई भी दिक्कत है, आप दिन में ये 3 से 4 गोलियां चूसिए। आपको गले में और अपने दर्द, जुकाम, खांसी इन सब में बहुत बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते दोस्तों, फटाफट से बनाना शुरू कर लेते हैं ये होममेड कफ ड्रॉप्स। सबसे पहली चीज़ जो मैंने यहाँ पे ली है वो है 1 कप चीनी और आधा कप हमें यहाँ पर चाहिए पानी। आप जितनी भी मात्रा में बनाएं, चीनी से पानी की मात्रा एग्जैक्टली हाफ होनी चाहिए। अब नेक्स्ट हमें कुछ और चीज़ें इसमें चाहिए। तो यहाँ पे 1 चम्मच भर के मैंने लिया है सौंठ पाउडर, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर, अदरक का सूखा हुआ पाउडर है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप इस तरह से अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको कूट के इसका 2 चम्मच रस निकाल लें, या फिर आप इसको कद्दूकस करके भी इसमें डाल सकते हैं। तो 2 चम्मच भर के अदरक को आप कद्दूकस कर लें। आधा छोटी चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप 7-8 काली मिर्च कूट के डाल सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए आपको पाउडर बहुत बारीक कूट के बनाना है ताकि वो आप जब गोलियां चूसें तो आपके गले में उसके टुकड़े चुभे ना। अगर आप इतना बारीक नहीं कूट सकते तो आप क्या करें, इसमें साबुत ही काली मिर्च को डाल के उबाल लें और जब हम गोलियां जमाएंगे उससे पहले आप साबुत चीज़ों को निकाल के बाहर कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे लौंग ली है, पाउडर नहीं था और मैं पाउडर नहीं करूँगी क्योंकि इतना बारीक नहीं हो पाएगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, 6 से 7 लौंग ले ली हैं जिनको मैं इसी तरह उबाल लूंगी। चौथाई चम्मच हमको चाहिए दालचीनी पाउडर, यानी कि सिनेमन स्टिक का पाउडर। अगर ये नहीं है तो आप डायरेक्ट सिनेमन स्टिक यानी कि दालचीनी का जो टुकड़ा होता है उसे भी डाल के उबाल सकते हैं, एक छोटे टुकड़े को। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है आधा छोटी चम्मच मुलेठी पाउडर। मुलेठी यानी कि यष्टि मधु। तो मुलेठी गले के लिए बहुत अच्छी होती है। खराशें, दर्द जो भी आपको हुआ है उसे बहुत जल्दी ठीक करती है, आवाज़ को सही करती है अगर गला बैठा है तो। और साथ ही साथ आपको जो गले का दर्द है इस सब चीज़ में बहुत राहत देगी। गले का जितना भी प्रॉब्लम है वो मुलेठी बहुत अच्छे से ठीक करती है। मुलेठी भी लकड़ी जैसी आती है, अगर आपके पास साबुत है तो उसे भी आप एक टुकड़ा उबाल सकते हो। और 2 से 3 चुटकी मैंने यहाँ पे हल्दी ली है क्योंकि हल्दी एंटीबायोटिक होती है। तो गले में जो भी इन्फेक्शन है उसको आपको कंट्रोल करने के लिए एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी है, तो उसके लिए ये हमको काम करेगी। इसके बाद नेक्स्ट दोस्तों हमको चाहिए होगा 1 बड़ा चम्मच भर के शहद। और शहद हमें सबसे आखिर में इस्तेमाल करना है। कई कफ ड्रॉप रेमेडी जो आपने देखी होंगी घर पे, जो विक्स की गोलियां बनाई जाती हैं, लोग पहले ही पानी में डाल के उबाल देते हैं, लेकिन आयुर्वेद के हिसाब से गर्म चीज़ में शहद को गर्म नहीं करना चाहिए और गर्म चीज़ में नहीं डाल के मिलाना चाहिए। अदरवाइज शहद फ़ायदे की बजाय नुकसान देता है। तो आप इसको कब डालेंगे, ये चीज़ सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली है इन कफ ड्रॉप्स में। इसके बाद इन गोलियों को हमें जिस सरफेस पर डालना है, जमाना है, उसके लिए हमने एल्युमिनियम फॉइल ली है। मैंने एल्युमिनियम फॉइल इसलिए ली क्योंकि सबके घर में इजीली अवेलेबल है। अगर ये भी नहीं है तो आप स्टील की प्लेट को थोड़ा सा कोई तेल या घी लगा के चिकना कर लें। ध्यान रखें कोई खुशबू या तेज महक वाला तेल ना लगाएं, कोई भी खाने वाला तेल या घी लगा सकते हैं आप, पर एल्युमिनियम फॉइल सबके घर में होती है, आप इसको ले लें। आपके पास सिलिकॉन की शीट है तो वो ले लें, बटर पेपर है तो वो ले लें। ऐसी किसी चीज़ पे आपको बिछाना है जिससे आसानी से आपकी गोलियां बाद में हट सके। लेकिन आपने देखा होगा मार्केट से जब आप विक्स वगैरह लाते हो तो लेमन फ्लेवर होती हैं, कई बार तुलसी फ्लेवर होती हैं। तो अगर आप ऐसा कोई फ्लेवर देना चाहते हो तो आप इसमें 1 चम्मच नींबू का रस डाल सकते हो। अगर आप तुलसी का फ्लेवर देना चाहते हो तो 8 से 10 पत्तियां तुलसी की इसी मिक्सचर में आप उबाल सकते हो। तो जो आप फ्लेवर देना चाहो, और ये चीज़ें जो हैं तुलसी वगैरह ये भी आपको फ़ायदा करती हैं सर्दी जुकाम और गले की दिक्कतों में। इसके अलावा 2-3 चम्मच हमने यहाँ पे पिसी हुई चीनी ले ली है। आइसिंग शुगर ले सकते हो आप, या 1 चम्मच पिसी हुई चीनी में थोड़ा सा सौंठ का पाउडर यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर, दालचीनी पाउडर, ये सब भी मिला सकते हो। ये हमें काम आएगा लास्ट में, ताकि हमारी गोलियां जब हम स्टोर करें या रखें किसी डिब्बे में भर के तो आपस में चिपके नहीं, सीले नहीं, तो उसके लिए हमें ये काम आएगा। तो यहाँ पे गैस हमने ऑन करके एक पैन रख लिया है, इसमें डाल दिया 1 कप चीनी और अब हम डालेंगे आधा कप पानी।
गैस को अभी शुरू में हमें चीनी को मेल्ट करना है तो आप फुल पे रख सकते हैं। अब साथ ही मैं डाल दूंगी अपनी सभी सामग्री। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ ड्राई जिंजर पाउडर, हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर, मुलेठी पाउडर। अगर इस रेमेडी को बनाते समय, कफ ड्रॉप्स को बनाते समय अगर कोई एक आध सामग्री आपके पास नहीं है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। ऐसा नहीं है कि एक आध चीज़ कम होगी, बाई चांस जैसे मुलेठी हर एक को नहीं मिल पाती है तो नहीं होगी तो कोई बहुत बड़ी दिक्कत है, ऐसा नहीं है। बस आप जो सामग्री डाल रहे हैं इसका रंग उसी हिसाब से चेंज हो जाएगा। साथ ही मैं डाल देने वाली हूँ इसमें दालचीनी का पाउडर और लौंग, और सभी चीज़ को अब हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। बीच बीच में इसको चलाते रहें और ध्यान रखिए जिस बर्तन में आप बना रहे हैं थोड़ा हैवी बॉटम पैन लें, बहुत हल्का तले वाला ना लें, अदरवाइज जब चीनी हम गाढ़ी होगी तो चिपक सकती है नीचे। तो इसको भी हम खौलने देंगे अच्छे से। तो आप देख सकते हैं अच्छे से खौल रहा है, झाग आ रहा है। गैस को बिल्कुल कम कर दीजिए। और मेरे बाकी सभी सर्दी खांसी के जो नुस्खे हैं, होम रेमेडीज़ हैं, जो मैं घर में रेगुलरली खुद अपनाती हूँ, काढ़ा या इस तरह की चीज़ें बच्चों वगैरह के लिए, उनके लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या होम रेमेडी प्लेलिस्ट का लिंक भी है, वहाँ देख सकते हैं। आपको सभी घरेलू नुस्खे मिल जाएंगे। तो करीब आपको उसको मीडियम टू लो फ्लेम पे कम से कम 12 से 15 मिनट तक पकाना पड़ सकता है, डिपेंड्स कि आप कितनी क्वांटिटी में बना रहे हो। और ये देखिए इस तरह चाशनी जैसा बनने लगा है। तो हमें सबसे पहले तो इसको एक तार की चाशनी बनानी है। तो देखिए अच्छा तार इसमें बन रहा है, देखिए। तो ये परफेक्ट है इस वक्त। फिर भी हम पानी में चेक कर लेते हैं अगर आपको तार चेक करना नहीं आता तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये जो ठंडे पानी की कटोरी है इसमें हमको डालनी है इसकी 1 से 2 बूंद, और 1 सेकेंड बाद हमको हाथ से इस तरह कलेक्ट करना है। देखिए तो ये कलेक्ट होकर गोली के फॉर्म में आ रहा है, उठ गया है, नहीं चिपका है। छू रही हूँ तो थोड़ी हार्ड है, तो बस हमें ये कंसिस्टेंसी चाहिए कि मेरे छूने पर ये पानी की तरह बिखरे ना पाए। और अब हम इसको पहले हल्का सा ठंडा होने देंगे, वार्म रह जाए, क्योंकि जब ये हल्का सा गर्म रह जाएगा हम इसमें शहद मिलाएंगे। आयुर्वेद के हिसाब से किसी भी गर्म चीज में शहद नहीं मिलाना चाहिए और ना ही शहद को गर्म करना चाहिए। तो आप देखिए अब जब बबल बिल्कुल बंद हो गया है तो ये कुछ इस ब्राउन से कलर का बना है। तो दोस्तों अब जब ये थोड़ा ठंडा हो गया है तो आपने अगर कोई भी चीज साबुत डाली है, जैसे मैंने लौंग डाली थी, तो उनको इस वक्त निकाल दीजिए कफ ड्रॉप जमाने से पहले। और अब मैं इसमें मिला दूंगी करीब 1 चम्मच शहद, क्योंकि शहद भी गले के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है। जुकाम, खांसी और गले के दर्द, खराश में बहुत फायदा करता है, एंटीबैक्टीरियल भी है। बस अब शहद मिला लेते हैं और अब हम इसे जमाते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम थोड़ा थोड़ा सा लेते जाते हैं चम्मच में और गोलियां अपना डालना शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों सभी कफ ड्रॉप्स को हमने डाल लिया है। यहाँ एक टिप मैं आपको और दे देती हूँ, अगर आपको लगे कि मिक्सचर गाढ़ा होने लगा है, जमने लगा है, तो आप फिर से कुछ सेकंड के लिए आप गैस पर रखें, सिर्फ कुछ सेकंड के लिए, कि बस थोड़ा सा मेल्ट हो जाए और वापस से आप जमा लीजिए। और अभी जब ये हल्की गीली है तो हमें एक काम कर देना है। हमने एक कटोरी में ली थी पिसी हुई 2-3 चम्मच शुगर, इसको आप थोड़े से गीले में ही डाल दें, ये अंदर चले जाएगा इसी में। तो ये चिपके ना, इसका प्रोटेक्शन देने के लिए हम थोड़ा थोड़ा सा इसके ऊपर से ये डाल दे रहे हैं। तो फिलहाल इस तरह से हमने कोटिंग कर ली है। तो फ्रेंड्स मैंने इनको रात को बनाया था, तो मैंने सारी रात छोड़ दिया था क्योंकि फिर मैं सो गई। सुबह जब हम इनको देखेंगे और हम इनको पलटेंगे तो इस तरह से हट जाएंगी। आप इस तरह ज़रा सा भी हाथ लगाएंगे तो ये हट जाएंगी। देखिए आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से हट रही हैं। और अब बिल्कुल नहीं चिपकेंगी क्योंकि हमने इनको पाउडर भी डाल दिया था। ये देखिए सभी इतनी आसानी से हट जाएंगी। और इनको आप निकालने के बाद में इस सारे ये जो पिसी हुई चीनी है इसी के साथ किसी एयर टाइट डब्बे में रखें ताकि आप उसमें चिपके ना। तो ये जो निकलती जा रही है मैं यहाँ रखती जा रही हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से उठती जा रही है, आप देख सकते हैं। हमें कुछ नहीं करना, बस एक चीज़ का ध्यान रखें कि उठाने की इनको जल्दी ना करें, अच्छे से सूख जाने दें। इसलिए मैंने सारी रात इनको छोड़ दिया था। तो देखिए दोस्तों इस तरह से हमने सभी कफ ड्रॉप्स निकाल लिए और कितनी अच्छी ये गोलियां बन के तैयार हुई हैं। तो आई होप दोस्तों आपको आज का ये वीडियो, ये नुस्खा पसंद आया होगा। पसंद आया है अगर तो वीडियो के नीचे का लाइक बटन हिट कर दीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों के साथ में। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।